दोस्तों यहाँ पे देखिए ये नकली फेस लाता है और इस तरबूज को अच्छी तरीके से पहना देता है। पहनाने के बाद देखिए दोस्तों ये अंदर घुस जाता है और इसको टेबल पे रख देता है। आदमी उस टेबल के अंदर घुस जाता है। घुसने के बाद ये उसकी वाइफ को बुलाता है। बुलाने के बाद उसे कहता है कि मैं इस पे हथौड़ा मारूंगा। ये लड़की काफी डर जाती है और इसे बोलती है कि इस पे हथौड़ा नहीं मारेगा, ये मर जाएगा। आगे क्या हाल। भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि जो भी इस वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है उसके एवं उसके परिवार का ड्रीम हमेशा पूरा कर देना। से आपका क्या ड्रीम है ये कमेंट में जरूर लिखें। अंत में इस आदमी ने इस हथौड़े को मार ही देता है। देखिए दोस्तों मार दिया इस हथौड़े को, उसके बाद ये लड़की बेहोश हो जाती है।